नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूट्टूब चैनल बी एस फैशन पर दोस्तो अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बैल आइकन बटन जरूर प्रेस करें जिससे की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उससे आप देख सके तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत इक खास वीडियो बना कर लेकर आई हूँ जिसमें की देखेंगे आप कॉटन फूट्ब्रे क्लेक्शन तो गाइस आपसे रिक्वेस् कॉटन फूट्ब्रे क्लेक्शन आप देखेंगे आज की इस वीडियो में जिसमें की आपको बैल्ट शूज जैसे की आप वाच कर रहे हैं और गाइस आपको लोफर शूज और साइड ओपन बैक ओपन यानि की मियूल शूज भी आपको देखने को मिलेंगे और गाइस प्रिंटिड कॉटन फूट्वेर आपको दिखाए जाएंगे आज की इस वीडियो में बहुत ही सूटेबल और कमफरेबल है गाइस ओलेज ग्रूप पिपल के लिए और गाइस वर्किंग लेडी बहुत इन्हें इसीली पूट अन कर सकती हैं विंटर सीजन के रिगार्डि पुटन चाहता है कितनी प्राइज दरैंज तक आप इन फूट्पेर्स को बहुत इजीली पर्चेस कर सकते हैं तो जैसे कि आप देखें बैक ओपन डेड कलर में और इसी तरह से आप पिंक कलर देखने हैं और जिसे पर स्ट्रेब के साथ साथ साइड ओपन और इसी तरह से दूसरा color आपको दिखाया जा रहा है gray color floral print आप देख रहे हैं guys red color में तो एक ही pattern में आपको 2 या 3 colors दिखाया जा रहे हैं जिसे कि आपको color select करने में भी कोई परिशारी ना हो तो guys आप shoes collection के साथ आपको slippers भी दिखाये गए हैं तो मैं उमीद करती हूँ कि guys आपको ये वीडियो काफी पसंद आ रही है जितना हो सके आप इस वीडियो को like और share जरूर कीजिएगा अपने आसपास के friend circle में relations में आकि उन्हें भी काईडियो किस तरह की जो cotton foot collection है वो उन तक पहुंच सके और इसका वो guys लाब उठा सकें जैसे की आप देख रहे हैं printed cotton footwear और इसी तरह से floral print भी दिखाय जा रहे हैं आपको बहतरीन colors और शानदार design आपको दिखाय जा रहे हैं आज की इस वीडियो में इन footwear को आप casually wear कर सकते हैं formally wear कर सकते हैं white base के साथ आप printed color देख रहे हैं printed flower guys बने रहे BS fashion channel पर वीडियो को आप एंड तक enjoy जरूर करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए goodbye thank you friends झाल